that first at the Mumbai Achievers Award. It's very, very special because jab Mumbai ki baat aati hai, so Mumbai is the finance capital. And what better than having Mumbai Achievers Awards? I'm truly honored at first to be the recipient of the Mumbai Achievers Awards. Thank you very much to the entire crew of Mumbai Achievers Awards and Mumbai Halchal. Besides that, I'm also their official anchor tonight. So I look forward to meeting all those who've achieved and created a mark for themselves. जिन्होंने अपने लिए नाम बनाया है और अपने उस मकाम पर पहुंचे हैं. I'm truly excited to meet everyone right from actors to entrepreneurs to every arena to IT industry. So we look forward to a magnificent celebration of achievements here at the Mumbai Achievers Awards. My name is Simran Ahuja. I look forward to rocking the show. Thank you to friends from the media. Thank you. He's a good talent in the country and everyone requires recognition. And I thank the organizers for this and I wish them all the best. Thank you. I am expecting some really nice stuff. I'm sure award functions entertaining hote hai. There's lots of gigs and gags and hasi mazak and of course logon ko award milta hai, so it's nice. एक अवार्ड बहुत मायने रखता है क्योंकि ये जो भी आप करते हैं लाइक यू नो बच्चों में एग्ज़ाम्स होते हैं बड़ों में भी आई मीन जब भी एग्जामिनेशन होता है उसका रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है बिकॉज यू फील लाइक उसके बाद आपको जो भी मिलता है इट्स लाइक अ स्टैम्प कि जो आपने किया उज गुड इनाफ तो एक अवार्ड इज़ ऑलमोस्ट लाइक अ स्टैम्प कि आपको रिकग्नाइज किया गया. So that's very important. Okay, पहले इनका जी मैं nominated हूँ so I'm looking forward to it. Nominations हमेशा बहुत fun होती है and मेरी जी my film is coming Hippie. It's definitely one of ये I mean this performance, this vibe, this kind of a love story मैंने पहले कभी नहीं की है so I'm very excited. I was very thrilled by the story. It's very filmy filmy and I'm sure youth and सब लोग connect करेंगे. It's a very good love story. So if you've seen the teaser, I'm riding bike and I'm somebody who's very outgoing, somebody who's very smart and very today. There's a lot of there's a very young feel to the film but at the same time I'd say ki jo bhi glamorized and upar se whatever you see there's just a lot more in the story so there's a lot to look forward to. कौन सा वीडियो है ये मैंने एक्चुअली नहीं देखा. इट्स कम आउट कब अब मैं देखूंगी दैट यू मेंशन. यार ये शॉर्ट कपड़े आई डोंट नो मैंने वीडियो नहीं देखा है लेकिन शॉर्ट कपड़े पहनना एंड आई फील हर जगह की आप लोग अवॉइड करते हैं मंदिर में जाते समय आप एक सर्टन काइंड ऑफ कपड़े पहनते हैं बट हर जगह की एंड हर इंसान की एक अपना एक कैरेक्टर स्केच होता है जो करना और जो पहनना उनको अच्छा लगता है. इट्स इट्स नॉट टू राइट कि आप किसी और को जाके पिन करें अनलेस वो आपके लिमिटेशंस को क्रॉस कर रहे हैं. आई मीन अगर मैं अपनी बाउंड्री में कुछ भी कर रही हूँ तो मुझे नहीं लगता है किसी और को ऑब्जेक्शन होना चाहिए. इनकेस मैं किसी और की बाउंड्री में घुस के कुछ कर रही हूँ जिससे आपको प्रॉब्लम है देन यू मे रेज ऑब्जेक्शन बट अदरवाइज इट डज मेक सेंस टू मी. थैंक यू. थैंक्स सो मच जी. वेल इट वॉज अ ग्रेट बर्थडे इज़न्ट इट. इट वॉज एंड हैव यू मेड द कोका वीडियो यार यू हैव नॉट. Not yet. You have to make it. All right. Great. So who's going to start first? I feel like Mumbai Achievers Award is a great platform to actually recognize talent because we all wish to be appreciated, we all wish to be awarded. We all wish the love we receive from the general janta. And when the jury members actually believe that your hard work is appreciated and you deserve an award, I think it's a great deal. It's a big deal because you begin small and you reach your dreams and aspirations to a certain level. And I think to be here at the Mumbai Achievers Award, trying to make my dreams come true in Mumbai is actually a stepping stone. So I'm very happy because getting an award or being nominated is equally good for me. So I hope, inshallah, I win. And if I win, then thank you so much for all your love and support.
Oh, so my dress is a Valentino representation of who I am. Yes, so basically I've signed a 3-film deal. It's with the same production house with Namaste England. I'm working on a defense, basically, let's make this, I'm doing an action film on basically empowering women, which is about domestic violence at home, where women face. And I'm doing a film with Wave Cinemas. Girish Malik is the director, so I'm pretty excited about my projects. Yeah. Coca ni love per square foot. Okay. Yeah. So is it excited for China? So love per square foot is releasing in China this year. So we just showcased at the Beijing Film Festival, and it was great. We received so much love in China, and after Andhadhun, Love Per Square Foot is releasing in the cinemas, so it's big news. I'm very happy. Absolutely. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. देखिए मुंबई अचीवर्स अवार्ड है मैं आज अवार्ड जीत रहा हूँ फॉर बेस्ट एंकर टीवी रेडियो और डिजिटल तो ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट है हम जैसे लोगों के लिए जब अवार्ड्स मिलती है तो लगता है कि लोग देख रहे हैं सुन रहे हैं समझ रहे हैं ऑब्वियसली बहुत एक्साइटमेंट होता है बहुत जुनून होता है कुछ कर दिखाने का और आज के ज़माने में कॉन्टेंट इज किंग भाई जितना भी आप तस्वीरें लगा रहे हो फैशन के बारे में अगर आप अच्छा काम करते हैं पूरी दुनिया आपको देखती है समझती है रिस्पेक्ट करती है तो आई थिंक अच्छा लगता है जब लोगों को पता चलता है कि जो इंटरव्यूज़ मैं करता हूँ टीवी रेडियो डिजिटल पर इवेंट्स करता हूँ लोगों को पसंद आता है और नॉर्मल नॉर्म्स को तोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ नॉर्मल कॉन्टेंट को तोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ कुछ अलग करने की कोशिश कर रहा हूँ दुनिया को पसंद है तो मैं बहुत खुश नसीब समझता अपने आप को भाई आज होस्टिंग नहीं कर रहा हूँ अवार्ड लेने आया हूँ कभी कभार अवार्ड लेना भी चाहिए होस्टिंग कर करके दूसरों का नाम लेना भी अच्छा है पर आज अवार्ड ले जाऊँगा इसलिए नया सूट पहन के आया हूँ ताकि अवार्ड ले जाऊँ बीवी बच्चों के पास और बताऊँ कि भाई बेस्ट एंकर का अवार्ड टीवी रेडियो डिजिटल जिंदाबाद मैं हमेशा मानता हूँ कि जितना हो सके सेलिब्रिटीज हो आम इंसान हो उनको कंट्री पर नॉलेज होना ज़रूरी है कभी कभार थोड़े लोगों को नहीं मालूम होगा शायद वो बहुत बिजी होंगे डिजिटली न्यूज़ नहीं देखते होंगे अखबार नहीं पढ़ते होंगे तो उनके बारे में नहीं कह सकता पर मैं कोशिश करता हूँ कि जितना नॉलेज हो सके हमें होना चाहिए एट द एंड ऑफ द डे लोगों को एंटरटेन करने के साथ साथ अपने कंट्री के बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम लोग एंटरटेन कहाँ करते हैं अपने कंट्री में करते हैं यार तो जिन लोगों को ज़्यादा नॉलेज नहीं है कंट्री के बारे में गुजारिश है थोड़ा टाइम निकालिए पैसे कमाने से एंटरटेन करने से कंट्री को समझिए देखिए कि चीज़ें क्या हो रही है अच्छा हो बुरा हो एक्सप्रेस करिए अपने ओपिनियन क्योंकि आप ओपिनियन लीडर्स हैं इन्फ्लुएंसर्स हैं अगर आपको नहीं मालूम होगा तो किसको मालूम होगा देखिए मुझे ये लगता है ऑब्वियसली मैं ऑनेस्टली बताऊँ मैंने एक डिजिटल वीडियो किया था जहाँ पे मैं रोड पे गया था और मैंने कॉलेज स्टूडेंट्स हो लोगों को जो रोड पे चल रहे थे मैंने उनसे कुछ प्रश्न पूछे थे कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है और आई शपथ कहता हूँ वो वीडियो को कम से कम 5 मिलियन व्यूज़ मिल गए जहाँ पे बच्चों ने जो स्ट्रीट पे थे स्टूडेंट्स थे पढ़े लिखे थे उन्होंने कहा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया पीएम नरेंद्र मोदी जी हैं और ये इलेक्शन के 3 दिन पहले मैंने पूछा तो मैं यही सोच रहा हूँ कि जब 18-19 साल के लड़के बच्चे ग्रोनअप्स भी थे वो लोग ओपिनियंस देते हैं डिजिटल पर अगर कुछ कॉन्ट्रोवर्सी हो जाती है तो इमीडिएटली खड़े हो जाते हैं और बोलते हैं ट्रोलिंग शुरू करते हैं पर ट्रोलिंग करने से पहले अगर आपको अपना प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है नहीं है वो नहीं मालूम हो तो नथिंग इज़ वर्थ इट या तो मैंने ये रिसर्च किया उसमें पता चला कि जो रोड पे है उन लोग को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नहीं मालूम बहुत सवाल नहीं मालूम गॉड ब्लेस देम बट आई थिंक स्कूल्स एंड कॉलेजेस शुड टीच पीपल ऑल द बेसिक्स थैंक यू जय हिंद और हम लोग यहाँ पे परफॉर्म भी करने वाले अवार्ड लेने वाले तो इट रियली फील्स गुड टू बी हियर हाँ
हर एक निशाना है निशाने पे, फिर भी ये बादल काले से, फिर भी है दरवाजों पे ये ताले से, फिर भी ना हमने रोका खुद को एक भी दफा, क्योंकि खात्मा मेरी आत्मा है करती सदा। ये है ग्रेविटी मेरे शब्द कोश तेरा खत्म जोश, ये सपने दोष करे खत्म सोच, है लग्न बोझ ना ताजगी नाराजगी है गानों में तेरे, फेरे लेते हैं फिर लोग गायब हो जाते हैं जैसे हट जाते हैं डेरे सब फेरे। Thank you. Thank you. And Mumbai Achiever is a it's a good process to like, you know, recognizing the people from the Mumbai. I have been recognizing from the all over world, 95 countries I have been doing work with the wellness industry. But this is something is a special where you are, it's a hometown for you and where you are selected and awarded. So it's always good. Wellness industry is a growing industry and everyone has to respect the industry. So, offering a lot of opportunity for the world and for the, of course, for the Indian wellness industry. Thank you. It's a very big achievement ke, you know, Mumbai Achievers ka short film category mein best actor award jeetna. And of course, ye award mujhe milta nahi if it wasn't for my director, Sujay Mukherjee. तो हम लोग की फिल्म अब मुझे उड़ना है, इट्स आई थिंक इट्स वन मैनी इंटरनेशनल अवार्ड्स, मैनी डोमेस्टिक अवार्ड्स, दादा साहब फाल्के अवार्ड ऑल्सो इट्स वन, तो इट्स जस्ट कीप ऑन विनिंग अवार्ड्स, यू नो, तो बहुत अच्छा लग रहा है इधर, ओके, सो इट्स अ वेरी गुड फीलिंग, आई गॉट माई लकी चार्म ऑल्सो विद मी माई वाइफ, बहुत अच्छा लग रहा है। शादी के बाद कितना लाइफ चेंज होता है, लव आप बोलना चाहोगे? It's perfect and it's beautiful. I think that's, I would like to sum it up like that. It's a very, very good feeling. Of course, I think Sujay sir has made this appearance for us because for his film, I won the award. Maine socha, chalo, yes, I'm going to get my lucky charm with me. And of course, it's a very good feeling to get married. Main sabko urge karunga shaadi karne ko, sabko. अभी बिल्कुल ठीक है, एग्जैक्टली, वो इनफैक्ट बहुत ही हेल्दी है, आपने जितने भी रूमर्स सुने वो सब फॉल्स है। हम लोग अभी अमेरिका गए थे उनका सिर्फ एक चेकअप करने को, वो था ना उनका फिजियो चेकअप, बिकॉज उनके पहले भी जब उनकी जो बैक पेन हुई थी वो एलएमई उन्होंने किया था, तो हम लोग उधर गए थे, वरना इज कम्प्लीटली फाइन, बैक टू वर्किंग, तो आप सब लोग प्लीज बी फाइन, एब्सोल्युटली। एज एन एक्टर ये कहना चाहूँगा कि जो रिकग्निशन मिलता है अवार्ड जीतने के बाद, इट्स अ रिमाइंडर कि आप जो काम कर रहे हैं वो सही काम कर रहे हैं, आप जो रास्ते में जा रहे हैं इज द करेक्ट पाथ, बिकॉज अवार्ड्स आर रिकग्निशन टू टेल यू कि यस, जो भी आप कर रहे हो, जैसे भी कर रहे हो, करते जाओ, बिकॉज पीपल आर अप्रिशिएटिंग वॉट यू डूइंग, यू नो, एंड विथ गुड डायरेक्टर्स लाइक हिम, यू नो, you take out, who take out the best in an actor. I think it's very, very important, awards jeetna, nominate bhi hona, and of course, unko receive bhi karna. Sir, aap bataiye, kya kehna chahenge, itna jab recognition milta hai, ek OTT platform ke liye. Hello, mera naam Sujoy Mukherjee hai. Maine ye film mere pitaji ke banner ke under banayi hai, Joy Mukherjee Production. Film ka naam hai, Ab Mujhe Udna Hai. सबसे पहले तो मैं बहुत खुश हूँ कि मेरा छोटा भाई, मैं मिमो को छोटा भाई मानता हूँ, मदाल साहब, सो हैप्पी, आई विश यू ऑल ग्रेट मैरिज लाइफ, एंड माय वाइफ सुप्रिया इज़ आल्सो हियर। आज मेरे छोटे भाई मिमो को एज एन एक्टर अवार्ड मिल रहा है और मुझे एज बेस्ट डायरेक्टर फॉर दिस शॉर्ट फिल्म अब मुझे उड़ना है। मेरी फिल्म अब मुझे उड़ना है, दिस इज़ द 20, इफ आई इंक्लूड मिमोज अवार्ड, इट बिकम्स 22 अवार्ड्स नाउ, and it is one of the most prestigious award, the Dada Saab Phalke award also, for the best short film. I feel very honored, and mujhe as a filmmaker, it is making me more responsible to make much better films, which I am planning to do. Any upcoming project? Yes, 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 my web series The Gutka King, and Maakshay Mimo Chakravarti will be doing a negative role in this. So I have already spoken to him about this. And my next other short film is Bhag Munia. And I'm starting a feature film also as a director, Smera and Ek Musafir Ek Haseena. So bahut acha lag raha hai, I'm feeling very nice. And aaj ye award mil raha hai, so I'm feeling very honored. And yes, I want to today dedicate my award as a director to all the jawans at the border who is protecting our country. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. एंड काफ़ी अच्छा सब इन्होंने अरेंजमेंट किया है एंड आई थिंक इट्स सो इम्पोर्टेंट कि अचीवर कोई भी फील्ड से हो लेकिन उन्हें ऑनर करना एंड उनको एक पुरस्कार देना आई थिंक दैट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव सो आई थिंक इट्स लवली एंड वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू अ ग्रेट इवनिंग आई थिंक आप हर फील्ड में बहुत मायने रखता है आई थिंक इट्स इम्पोर्टेंट टू बी अप्रिशिएटेड फॉर द काइंड ऑफ वर्क यू आर डूइंग एंड आई थिंक दैट्स एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट थैंक यू जी यहाँ पे द मुंबई अचीवर्स अवार्ड मतलब इन लोगों ने नॉमिनेट किया और मतलब अवार्ड के लिए हम हैं नॉमिनेटेड तो बड़ा अच्छा लग रहा है और अवार्ड लेके और सम्मान लेके किसको अच्छा नहीं लगता है अगर आदमी मेहनत से कुछ पाने की कोशिश कर रहा हो और फिर धीरे धीरे वहाँ तक पहुँचे और लोग उसको जान रहे हों तो अंदर से बड़ा खुशी होता है हमको होता है प्लस हमारे माँ पापा को ज़्यादा होता है तो बड़ा अच्छा महसूस हो रहा है भाई इस शाम का हिस्सा बन के जहाँ पे अच्छे अच्छे बड़े बड़े कलाकार और सितारे आएंगे उसमें एक हम भी हैं तो देखते हैं मुंबई तक पहुँचने के लिए कितना सेवा करना पड़ा देखिए हम ये नहीं कहेंगे मुंबई तक पहुँचने के लिए हम जो चीज़ करना चाहते थे वहाँ तक पहुँचने के लिए जरूरी नहीं वो मुंबई तक पहुँच के ही हो कहीं भी कहीं से भी हो सकता है जैसे हम अच्छा गाना बनाना चाहते थे लोगों तक पहुँचना चाहते थे ये चाहते थे कि लोग हमको सुने समझें लोग ये जाने कि एक लड़का है जो ये चीज़ें करता है गाने कंपोज कर सकता है गा सकता है तो हम ये सारी चीज़ें लोगों तक पहुँचाना चाहते थे बड़े लेवल पर तो बिग बॉस के ज़रिए चूँकि इससे पहले गैंग्स ऑफ वासेपुर और मुक्काबाज में हम गाए थे लेकिन उस तरीके का जो वासेपुर में उस तरीके का एक्सपोजर नहीं मिल पाया था हमको तो अब जब बिग बॉस में हम आए तो उसके बाद लोगों ने जाना पहचाना समझा कि एक दीपक नाम का एक लड़का है जो बिहार से निकला है ऐसे ऐसे और अपने गानों की पोटली लेके आया और बिग बॉस में सारे गाने बेच दिया उसने बिग बॉस का कितना बड़ा एक्सपोजर मिला बिग बॉस का भाई बिग बॉस सबसे बड़ा रियलिटी शो है और साक्षात सलमान खान साहब का शो है वो तो आप खुद समझ सकते हैं कि कैसा शो है और सलमान खान मतलब देखिए एक होता है चेड़ी बाजी करना है कि सलमान खान है तो लोग उनको मक्खन मार रहा है कि अरे सर हम तो आपके बहुत वो बात नहीं था हम 8वें 9वें से सलमान सर के फ़ैन रहे हैं और किताबों हम बार बार बोलते हैं ये चीज़ की कि हमारे किताबों का जिल्द जो होता था वो सलमान खान सर का पोस्टर हुआ करता था और मतलब सीधा वहाँ से निकल के और सलमान सर को इंस्टा पे खूब मैसेज करते थे और सीधे सलमान सर के बगल में खड़ा होना रोंगटा खड़ा हो जाने वाला बात था वो और बहुत मतलब एक अलग अनुभूति थी एक अलग अनुभव था बिना माँ पापा के आशीर्वाद के और भगवान की दया के ये सब नहीं हो सकता था तो बहुत बड़ा मिला बिग बॉस मतलब ब्लू टिक लग जाना भाई अब उससे बड़ा क्या होता है नहीं बिग बॉस के अंदर क्या बिग बॉस ख़त्म हो गया भाई अब अपडेट रहिए बहुत गजब था भाई ट्रेलर हम देखें और कमेंट भी किए सलमान अरे सलमान खान सर वो कुछ भी करेंगे तो एकदम लाजवाब ही होगा उनके मतलब उनका इतना ये है फैन फॉलोइंग है ना और हम जैसे उनके लाखों और करोड़ों भक्त हैं तो मतलब उनके कला के जो दीवाने हैं ना वो पूरे देश भर में हैं तो वो जो भी करेंगे ना और वो एकदम गाना It's an achievement always and it's an encouragement to all the people to do that you're in the right path. So it helps you, it encourages you to go and because I'm doing a lot of stuff right now. I'm into production, music, everything. So my music is doing very well also. Yes, I'm getting an award.
I'm getting a woman's empowerment. जैसे मैंने कहा कोई भी अवार्ड हो बिकॉज इफ इट हेल्प्स यू टू सी दैट यू आर इन द राइट पाथ एंड यू नो यू आर गोइंग इन द राइट डायरेक्शन एंड इट ऑलवेज हेल्प्स यू इनकरेज यू टू गो द राइट वे एंड बी केयरफुल इन व्हाट एवर यू Thank you so much. We are really, really happy. It's a proud moment for us क्योंकि Big Boss was our first show और उसके लिए हमें ऐसा award मिला है. जोड़ी का award मिला और हमारी जोड़ी है भी बहुत मजेदार तो award तो मिलना बनता है. क्योंकि हम best sisters हैं. खान सिस्टर्स तो डेफिनेटली एंड शो के अंदर हम बहुत ही ओरिजिनल थे, हम फेक नहीं थे. सो प्रॉब्ली शायद उस वजह से हम कनेक्ट हो पाए बाकी लोगों से. जैसे कि आज आई थिंक दिस इज आवर फर्स्ट अवार्ड इन मुंबई. सो एक्साइटेड, वेरी हैप्पी. लेट्स सी अंदर जाके पता चलता है बाकी क्या है. Basically, she likes to wear black and I'm kind of, Where you want us to go? An award. I mean, I think for me, I'm just so happy that it's a step forward towards my dreams and they've recognized my achievements and my hard work. So my dad's here. So I think he's really happy that I got an award more than I am because he supported all my dreams. He's fought for my battles. My mom's fought for me to be here today. So I think this is for my parents, my friends, my family, covered for every single one who's been out there for me and supported me and loved me. And this is to you guys and for all of you who's chosen me as the face of the year. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.